हज़रत अली ने फरमाया कि नरम दिल लोग बहुत जल्द रूठ जाते हैं, बहुत जल्द रोते हैं और फिर बहुत जल्द मान भी जाते हैं। इन लोगों का दिल इतना साफ और नरम होता है कि वो जल्दी दरगुजर कर लेते हैं और माफ़ कर देते हैं। अल्लाह ताला ऐसे लोगों को बेहद पसंद करता है क्योंकि इनमें नरमी, मोहब्बत और इंसानियत की झलक होती है। ये लोग हमेशा दूसरों की खुशी और सुकून की खातिर अपनी राय और जज्बात को नरम रखते हैं और यही उनकी हकीकी खूबी है जो अल्लाह की नज़र में काबिल कदर है।